गिफ्ट अनबॉक्सिंग ना टाइम बन नाम का था बर्थडे गिफ्ट आदो हेकना तीन दो ना गिबन अनबॉक्सिंग नोने गिफ्ट डी स्पेशल को पैक कदा आदो बन नेलदा चे मेना नोरे ओय राड़ा राड़ा ते चे नाम कदा नो मा पुसी उ कुले उल का नेलो कान कहीं कुले थर बाको गिफ्ट कदिया वाओ वाह गाइस नेल दाड़े अबन इन मज पर्स अभी मज जो आनवा गिफ्ट दो एम कना बिनीता दी इंडियन स्टूडेंट कन गे आसनसोल खो जो बर्थडे रे न्या बर्थडे रे हेलन उनी गिनवा गिफ्ट दो एम का दिया अदा चलो नेल अबन नोरे जगह चलका मेना चलका सिंह कना बन दो कना से बांग तबे नो नेल पे यानी अब मोबाइल ने इन मरंग गी थान कना ना मोबाइल नोंकाना मोबाइल मतलब मोबाइल होनवा पर्स रे साहब हो गया इसके बाद मैं इनका एमआर स्पेस में ना एटीएम खुदरा पैसा कार्ड नोट जो ही साहबा और मोबाइल में साहब अड़ी मज और चेन पूरा मज और अड़ी मज गया पार्टी फंक्शन जो लगा से मतलब अड़ी मज